हाय गाइस, कैसे हैं आप। और आज की नई वीडियो में हम कर रहे हैं एक प्रोडक्ट रिव्यू। ठीक है, जैसे कि आपको पता होगा कि मैंने होली में एक न्यू साउंड सिस्टम लिया था पैट्रॉनिक्स का। ये है प्योर साउंड 105 200 वॉट का HD स्पीकर। सो इसको 2 महीने हो चुके हैं। तो इसका अनबॉक्सिंग वीडियो तो नहीं बना पाया था उस टाइम पे क्योंकि होली थी। तो मैंने ब्लैंकेट से उस दिन जल्दी मंगाया था क्योंकि हमारा कॉमन स्पीकर ख़राब हो गया था। तो वो टावर स्पीकर था तो वो ख़राब हो गया था, उसको अराउंड 7-8 साल हो गए थे। तो मैंने ये जल्दीबाजी में मंगाया था, तो उस दिन होली थी तो मैं नहीं बना पाया था। बट मैं आपको एक रिव्यू वीडियो दूंगा कि इसका साउंड कैसा है, क्या है और बेस कैसा है, और इसको दिखाऊंगा कि कैसा दिखता है। ठीक है, ये एक बूफर और अलग से वैसे, तो मैं दिखाता हूँ। ये इसका बॉक्स है, ठीक है। ये इसका स्पीकर है जिसको हम जूटर बोलते हैं, इसका स्पीकर है। इसके साथ आती है एक OX केबल, एक ब्लूटूथ रिमोट जो चलता है, ये इसका पावर कॉर्ड है, और ये है इसका सब बूफर। इसकी पैट्रॉनिक्स की ब्रांडिंग है, इसे देख सकते हैं प्रॉपर। ये इसका ऑन ऑफ करने का बटन, यहाँ पे इसका पावर कॉर्ड लगेगा। ये केबल है जो कि इसके ट्विटर के साथ कनेक्ट होगा। इसको भी कनेक्ट करेंगे और इसके बाद हम इसको देख लेते हैं एक बार। इसमें पैट्रॉनिक्स की ब्रांडिंग। स्पीकर मुझे बहुत अच्छा लगा। ये इसको वॉल माउंट करने के लिए अगर आप टीवी के साथ इसको लगाना चाहते हैं, ये इसका USB HDMI केबल और DC पावर के लिए और बेस आउट के लिए एक आउटपुट। ये कुछ इंफॉर्मेशंस और ये दूसरा सब। अगर आप ध्यान से देख पाएंगे यहाँ पे आप इसको स्पीकर के अंदर 2 ट्विटर दिखेंगे आपको। यहाँ पे एक थोड़ी सी आपको लाइट ऑन होती है यहाँ पे इसके स्पीकर, और एक यहाँ पे 2 स्पीकर। तो ये टेक्निकली ये 4.1 स्पीकर हम इसको बोलेंगे। और इसके साथ एक ये नॉर्मल सा रिमोट, इसके साथ विद सेल आता है, और ये OX केबल और पावर कॉर्ड। OX केबल मैंने अभी तक यूज़ नहीं करी है, बट मैं दिखाता हूँ आपको ये OX केबल से इसका कैसा साउंड करता है और ब्लूटूथ से भी कैसा साउंड करता है। तो आइए चले कनेक्ट करते हैं इसको, पावर ऑन करते हैं, फिर हम आपको दिखाते हैं इसका साउंड भी और म्यूज़िक भी। इसको पावर हम यहाँ से कर लेते हैं। Power on. Bluetooth mode. You are now connected. हमने ये ब्लूटूथ से अभी कनेक्ट किया हुआ है। अभी हम इसको थोड़ा बहुत YouTube से म्यूज़िक चलाते हैं, देन उसके बाद देखते हैं कैसा साउंड होता है इसका, और मतलब आपको बताते हैं बेसिकली। हम 2 टाइप के अलग अलग फ्री नॉन स्पॉन्सर और नॉन कॉपीराइट म्यूज़िक चलाएंगे। ठीक है, कोई ऐसे लिरिकल म्यूज़िक नहीं चलाएंगे, और देखते हैं कैसे इसका साउंड आता है। अभी ये ब्लूटूथ से कनेक्टेड, इसका हमने वॉल्यूम 10 के ऊपर अभी
इसको इनपुट से हम करते हैं चेंज OX पे। HDMI mode, optical mode, aux mode, ऑक्स मोड ऑन किया हमने। गाइस ऑक्स मोड में मुझे उतना मज़ा नहीं आया, वैसे मैंने भी खुद पहली बार सुना था ऑक्स मोड में। चलो दोबारा से मैंने ब्लूटूथ मोड लगाया और ये बताना गाइस ये कौन सा गाना है। इसी के साथ हम ख़त्म करते हैं आज का रिव्यू वीडियो। आप बताइएगा आपको कैसा लगा। मेरे को तो इसका ब्लूटूथ मोड बहुत अच्छा लगा और इसका मुझे इसमें बहुत ही अच्छा साउंड और ये जो डिस्टेंस है बहुत अच्छा कैरी करता है। ये अराउंड 10 मीटर की दूरी में भी अच्छा साउंड देता है ब्लूटूथ मोड में भी। अगर मैं इससे ग्राउंड फ्लोर में भी और फर्स्ट फ्लोर में म्यूज़िक बज रहा है तो अच्छा खासा म्यूज़िक बजता है। नो डाउट कोई ऐसे लैग का होता है या कुछ होता है ब्लूटूथ मोड में, बट OX मोड मुझे नहीं समझ में आया या फिर मेरे को नहीं लगा कुछ अच्छा, क्योंकि क्वालिटी मेरे को थोड़ा सा लगा कि उसमें बेस कम हो जाता है और बहुत ज़्यादा लाउडपन है, म्यूज़िक थोड़ा सा क्लियर नहीं है। ऑक्स मोड में, ब्लूटूथ मोड में बिल्कुल परफेक्ट है, परफेक्टली 1 साल की वारंटी के साथ आता है और ये मेड इन इंडिया है गाइस, स्मार्ट्रॉनिक्स का। इसको आप लें, मेरे को लगता है कि उस बहुत ही मतलब 6 to 7,000 रेंज में। इसका देखिए 2.1 चैनल है और 6.5 इंच का वूफर लिखा हुआ है। 5.3 mm ब्लूटूथ सपोर्ट करता है। HDMI मैंने कभी ये ट्राई नहीं करा है, ऑप्टिकल ये सब मोड नहीं ट्राई किया मैंने, इसको सिर्फ ब्लूटूथ मोड में ही ट्राई किया हुआ है और बाकी ठीक है, साउंड्स गुड और पार्टी वार्टी करने के लिए मस्त है।